हेलो गाइस। आज हम आपको बताने जा रहे हैं एक जोरदार ट्रिक। सारे प्रधानमंत्रियों को याद करने का कुछ ही सेकंड में याद करें। और आप देखेंगे कि कुछ ये मतलब 2-4 बार आप इसको रिपीट करेंगे तो आपको ये याद हो जाएगा। इसे एक कहानी के थ्रू मैं बताना चाहूँगा कि कहानी जवाहरलाल बहादुर, इंद्र और मुरारी एक ही परिवार के थे। और चौधरी चरण सिंह इसमें घुसा। और इंद्र इंद्र उसको भाई, विष्णु चंद्र नरसिंह सनारे, अटल देव गुजराल, अटल ते मनमोहन बोले अब की बार मोदी सरकार। अब इसकी ट्रिक के साथ आप सारे क्वेश्चन, सारे प्रधानमंत्रियों को कुछ ही सेकंड में याद कर सकते हैं। कार्यकाल तो आप जानते हैं कि 1947 से आपसे इनका जो कार्यकाल है जो शुरू हो गया था 1947 से। जैसे कि आप इनको सीरियल वाइज करेंगे तो आप हर हर वर्ष डिफरेंस बढ़ाते चले जाएंगे। जैसे 64 में 5 जोड़ेंगे तो डिफरेंस करते चले जाएंगे, डिफरेंस डिफरेंस इसी तरीके से। तो आपके ये भी सब याद हो जाएंगे। 80 से 84, 84 5 89, 89 से 90, इस तरीके से कुछ का कार्यकाल कुछ समय का रहा है तो इसी वजह से आप इन्हें कार्यकाल भी देख सकते हैं मोदी सरकार के साथ यहाँ पे लास्ट में चल रहा है। तो आप गाइस हम आपसे कुछ ही 2-3 बार पढ़ेंगे तो आपको ये ट्रिक याद हो जाएगी। जवाहरलाल बहादुर, इंद्र मुरारी, मेन यही होती है कि इसे याद करें। थैंक यू वॉचिंग माय वीडियो, सब्सक्राइब माय चैनल। और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।